गैस को दबाता है और इसे ज्यादा दबाव वाली गर्म गैस में तब्दील कर देता है। ये गर्म गैस रेफ्रिजरेटर के पीछे या नीचे मौजूद कंडेंसर कोइल्स में जाती है, जहां ये ठंडी होकर माए में तब्दील हो जाती है। ये वो मरहला है जहां गर्मी बाहर निकाली जाती है। अब ये माए एक एक्सपेंशन वालों से गुजरता है, जो उसे एक कम दबाव वाले इलाके में ले जाता है, जहां ये दोबारा गैस में बदलता है और अंदरूनी हिस्से से गर्मी जज़्ब कर लेता है। ये अमल रेफ्रिजरेटर के अंदर मौजूद इवपोरेटर कोइल्स में होता है।